Welcome back, students. This is part 2 of today's video. Be very careful while listening to me and be conscious also. Okay. See, initially I will be as I told you that I today will be using an example of 6 elements. So I will vary from 0 to 5. Okay. So we need to compare two adjacent elements. We'll be comparing 13 with 24. This is pass 1 and I is 0 here, because I told you I will vary from 0 to 5. In book it has been from 1 to 6. It's totally dependent upon us ki we want to start our list from 0 or we want to start it from 1. So whatever value you will initialize to I, it will move accordingly. I have taken it 0 because every time we are referring the list from the index 0. Okay. So in order to avoid confusion, I'm using 0 at the starting, as the starting index. So this is the pass 1 and I is 0 here. Okay. Now I'll be comparing this 13 with 24. This refers to AJ. AJ is greater than AJ plus 1. A list J is greater than AJ list plus 1. This comparison we need to do. Okay. If this comparison is true, then we will do swapping. Means 13 agar bada hai 24 se, to hum bade wale number ko niche le aayenge. But in this case, 13 is not bigger than 24. So the condition is false. So we will not do any swapping here. Hum yahan koi swapping nahi karenge. Because already they are in ascending order. Now, what we will do, we will compare next two elements, 24 and 5 will be comparing. So, on comparison, we found that AJ, okay, A list J is greater than A list J plus 1. AJ refers to 1 and AJ plus 1 refers to this 2. This 2 means this is the A list 1, A list 2. Okay, so we are comparing 24 is greater than 5. This is true, and hume isko ascending order mein arrange karna hai. So ascending order says jo bigger one hota, that should come down. So we need to take it down. So for that we need to do swapping. Hum kya karenge? This is AJ and this is AJ plus 1. This is 1 and this is 2. This is AJ and this is AJ plus 1. So what we will do, AJ plus 1 pe hum kya dal denge? AJ dal denge. Okay. 24 ko kahan dalna hai? A list 2 pe. Theek hai, yahan pe dalna hai. Okay. Okay. See, if it is true, then swapping ke liye hum kya karenge? We will write this A list J. Jaise hum swapping ke liye karte the, AJ में AJ plus 1 डाल देंगे और AJ plus 1 में AJ डाल देंगे. Okay, this you can see here also. I am using this swapping statement. AJ हमने compare किया, AJ बड़ा है AJ plus 1 से, तो हम क्या कर रहे हैं? हम swapping कर रहे हैं. Okay, I hope it is clear. Let me now come back again. Okay, if it is true, then we will do swapping. After swapping, what will be the next status of the list? 13, 5 will come up and 24 will go down. Now we will compare 24 with 19. Yani A2 ko compare kar rahe hum A3 se. A2 is AJ and AJ plus 1 is this. Okay. So 24 and 19 ko we are comparing. So we found ki 24 is bigger. Okay. If it is bigger, then it is to be swapped. If it is to be swapped, तो हमें क्या करना पड़ेगा? Again, वो swapping वाला लगाना पड़ेगा. Okay? तो 24 will come down and 19 will go up. तो swapping कैसे कराएंगे? We know that swapping कैसे करानी है? Swapping ऐसे करानी है. हमारा जब AJ बड़ा हो जाता है, AJ plus 1 से, तो हम swapping करा देते हैं उसकी. Okay? और ये हम next कैसे कर पाते हैं? क्योंकि for loop पे हमारी तो J increment होता जाता है. And हम नीचे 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 लिस्ट में मूव करते जाते हैं और कंपेयर करते जाते हैं. ओके, यहाँ पे हमारा J 0 था शुरू में, यहाँ सेकंड स्टेप पे आए तो J 1 हो चुका है. ठीक है, अब हमारा यहाँ पे इस स्टेट पे आप देखिए,
हमने कंपेयर किया तो यहाँ पे जे हमारा टू हो चुका है. ओके फिर हम नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं. इसके बाद हमारा 19 विल बी अपवर्ड एंड 24 विल बी डाउनवर्ड्स. नाउ वी विल कंपेयर दिस 24 विद 2. तो 24 इज ग्रेटर देन 2 अगेन. अब बड़ा ऊपर रह नहीं सकता क्योंकि हैवी तो नीचे आना चाहिए ना. तो फिर वी विल ट्रू. तो ट्रू वी विल डू स्वैपिंग. स्वैपिंग करेंगे अगेन. तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे ए जे के लिए हम ए जे में ए जे प्लस 1 डाल देंगे हम. ठीक है अगर हमारा ये बड़ा होगा तो स्वैपिंग करने से क्या होगा हमारा 24 नीचे आ जाएगा और 2 ऊपर चला जाएगा. ओके नेक्स्ट अगेन व्हाट विल डू विल 24 विल बी कंपेयर्ड विद 17. तो 24 इज ए 4 एंड ए 5 के साथ कंपेयर करेंगे. ए जे को ए जे प्लस 1 के साथ कंपेयर करेंगे और हमें पता चला कि ए जे बड़ा है तो ए जे को तो नीचे आना चाहिए. सो 17 विल कम हियर एंड 24 विल गो डाउन. सो पूरी ये एक पूरे पास में हमने देखा कि धीरे धीरे जो हमारा सबसे हैवीएस्ट एलिमेंट है वो सबसे नीचे आ जाएगा. ओके इसके बाद हम अगेन ए 5 को ए 6 के साथ कंपेयर करेंगे तो आप देखोगे कि 4 जो है ऊपर चला जाएगा और 24 नीचे आ जाएगा. सो आपने देखा कि ये एक पूरा पास है. ओके आफ्टर दिस कंप्लीट ट्रेवर्सल हम दोबारा 0 से ऊपर से शुरू करेंगे कंपेयर करना दो दो एलिमेंट्स को. सो ये एक पूरा पास था हमारा. आप देखोगे कि जैसे जैसे हम पासेस हमारे बढ़ते जा रहे हैं नंबर ऑफ कंपैरिजंस कम होते जाएंगे. और क्यों कम हो जाएंगे बिकॉज जो हमारे बिगेस्ट एलिमेंट होंगे वो नीचे अरेंज होते जाएंगे. अभी एक पास हुआ है हमारा एक एलिमेंट नीचे अरेंज हो चुका है. बिगेस्ट एलिमेंट इज प्लेस्ड एट द बॉटम. ओके लेट अस नाउ मूव टू पास 2. नाउ पास 2 में क्या होगा आई 0 से 1 हो चुका होगा बिकॉज लूप में इंक्रीमेंट हो चुका है और जे विल वेरी फ्रॉम 0 से लेकर एन माइनस आई माइनस 1. एन आपको पता है 6 एलिमेंट्स हैं. आई इज नाउ 1 तो 6 माइनस 1 माइनस 1 तो इट विल बी 4. तो जे वेरी करेगा 0 से लेकर 4 तक इस बार. ओके यहाँ पे जे 0 है हमारा. शुरू में जे 0 है और हमें ए जे को ए जे प्लस 1 से कंपेयर करना है तो 13 इज टू कंपेयर विद 5. ओके 13 और 5 को हम कंपेयर करेंगे तो कंपेयर करने में जाना हमने कि 13 इज बिगर देन 5. तो अब बड़ा एलिमेंट तो ऊपर रह नहीं सकता है सो इट हैज़ टू गो डाउन. तो 5 ऊपर जाएगा और 13 नीचे आएगा तो स्वैपिंग करनी पड़ेगी. ओके स्वैपिंग करने के लिए आपको हमेशा पता है ए लिस्ट जे कॉमा ए लिस्ट जे प्लस 1 इज इक्वल्स टू ए लिस्ट जे प्लस 1 कॉमा ए लिस्ट जे. मतलब कि ये जे प्लस 1 जे में चला जाएगा और फर्स्ट देखो इक्वल टू के बाद फर्स्ट एलिमेंट में जाता है और इक्वल टू के बाद जो सेकंड एलिमेंट है वो सेकंड एलिमेंट में चला जाता है. ओके सो स्वैपिंग हो गई हमारी. स्वैपिंग कैसी हो गई कि 5 ऊपर चला गया और 13 नीचे आ गया. अब हम 13 को अगेन 13 इस पोजीशन पे आ चुका है और 13 को हम 19 से कंपेयर करेंगे. 13 इज ग्रेटर देन 19. नो फॉल्स है तो हम कोई स्वैपिंग नहीं करते. जब ट्रू होता है तब हम स्वैपिंग करते हैं. जब फॉल्स होता है हम कोई स्वैपिंग नहीं करते. लेकिन जे की वैल्यू इंक्रीमेंट हमेशा होती रहती है ताकि हम नीचे नीचे मूव कर सके और कंपैरिजन के लिए. तो जे अभी यहाँ पे 1 हो गया था जब ये स्वैपिंग हुई उसके बाद जे 1 हो गया. अब यहाँ पे कोई स्वैपिंग नहीं हुई लेकिन फिर भी जे हमारा 2 हो जाएगा.